हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं समीर आप सभी की अपने ही यूट्यूब चैनल डिजिटल पावर में हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार कर्मचारी चयन आयोग यानी इंटर स्तरीय परीक्षा 2021 के बारे में। जो वैकेंसी की बात कर ले, नोटिफिकेशन निकला गया था 2014 में। बार बार प्रश्न पत्र लीक होने के कारण इसमें डिले होता गया। फाइनली इसका टाइपिंग टेस्ट के लिए आपको डेट जारी कर दिया गया है और इसमें आपको सेंटर भी बताया गया है कि आपका किस सेंटर पे आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। बात कर लेते हैं पोस्ट की, तो इसमें टोटल पोस्ट 12,140 जो विभिन्न विभागों की तरफ से निकाली गई थी, इसमें परीक्षा केंद्र जारी किया गया है। इसमें देख सकते हैं फ्रेंड्स, आंसू लिपिक व शारीरिक दक्षता परीक्षा की तिथि यहाँ पे जारी किया गया है, वही हम आप इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बताया गया पेपर कटिंग में आज का पेपर है प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा का इंतजार खत्म, 13 से टाइपिंग टेस्ट, यानी 13 से 13 जुलाई की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स। 13 जुलाई, 13 अगस्त नहीं, 13 जुलाई से आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। अब इसमें आइए थोड़ा जानते हैं इसमें कि क्या बताया गया है। तो बिहार कर्मचारी चयन आयोग BPSC, ठीक है फ्रेंड्स, बिहार SSC की प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा के टाइपिंग टेस्ट का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए राहत की खबर है। यहाँ पे आयोग ने 13 जुलाई, यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, 13 जुलाई से टाइपिंग टेस्ट लेने की घोषणा की है। इसके लिए पाटलिपुत्र स्थित देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पाटलिपुत्र स्थित यूनो डिजिटल यानी TCS आयन की परीक्षा केंद्र बनाया जाना संभावित है। यानी यहाँ पे संभावित दिया गया है कि पाटलिपुत्र में आपका एग्जाम सेंटर होने वाला है, जो TCS द्वारा, ठीक है फ्रेंड्स, जारी रहेगा। यहाँ पे आयोग की ओर से टाइपिंग टेस्ट लेने के तैयारी को अंतिम रूप दिया जा रहा है। सेंटर पर वे 2000 अभ्यर्थियों की एक दिन में परीक्षा लेने की क्षमता है। कोरोना संक्रमण को देखते हुए, ठीक है फ्रेंड्स, आयोग शारीरिक दूरी का पालन कराते हुए टाइपिंग टेस्ट आयोजित करेगा और टेस्ट के पहले ही अभ्यर्थी को जो इसके बारे में बताया गया था, मैंने ऑलरेडी बता चुका था कि इसमें फ़ॉन्ट क्या होगा, स्पीड, आउटलेट, कंप्यूटर पर लिया जाएगा एग्ज़ाम टेस्ट या टाइपराइटर पे, कंप्लीट जानकारी मैं यहाँ पे आपको बताया था, ठीक है फ्रेंड्स। तो वीडियो के अंत में आपको मिल जाएगा। मालूम होगा कि बिहार SSC की ओर से 2014 में राज्य में 2 दर्जन से अधिक विभागों में लगभग 12,140 रिक्तियाँ थी। यहाँ पे आप बात कर लेते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पे देख सकते हैं रिक्तियों के बारे में बताया गया है कि किस विभाग में कितनी रिक्तियाँ थी। ये आप स्क्रीनशॉट लेके इसका पढ़ सकते हैं या वीडियो को पॉज करके आप पढ़ सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे बताया गया है, देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे पूरी जानकारी दिया गया है कि कितनी बार आपका जो एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ और कितनी बार आपका एग्ज़ाम पोस्टपोन किया गया, यानी एग्ज़ाम को जो प्रश्न पत्र लीक होने के कारण संभावनाएं थी उसको दूर किया गया और एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया गया। यहाँ पे देख सकते हैं पहली बार हुआ था 29 जनवरी 2017 एवं 5 फरवरी 2017 को पहली बार एग्ज़ाम हुआ था, जो प्रश्न पत्र लीक होने के कारण एग्ज़ाम को कैंसिल किया गया था। यहाँ पे नीचे जब यहाँ पे हम आएंगे तो यहाँ बताया गया है कि परीक्षा जो देख सकते हैं फ्रेंड्स, परीक्षा रद्द कर दी गई थी, बाद में PT व मेंस परीक्षा आयोजित की गई थी, ठीक है फ्रेंड्स। तो यार ये रहा आपका छोटा सा अपडेट। हर छोटी बड़ी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप वीडियो को अच्छी लगती है आपको तो चैनल सब्सक्राइब तो कीजिएगा, साथ ही साथ आप बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन या न्यूज़ आपसे मिस ना हो। तो मिलते हैं फिर किसी नए अपडेट, नए वीडियो, नए रिक्रूटमेंट के साथ। तब तक ले दीजिए इजाज़त। थैंक्स फॉर वॉचिंग।